अगर आप मेरी तरह वीडियो एडिटर हैं तो आपको पता होगा कि वीडियो में म्यूजिक एंड साउंड इफेक्ट कितना मैटर करते हैं। तो आज मैं आपके साथ कुछ साउंड इफेक्ट शेयर करने वाला हूं जिनको पर्सनली मैं अपनी वीडियोस में बहुत यूज़ करता हूं, ऑलमोस्ट हर वीडियो। तो फर्स्ट साउंड इफेक्ट है सेकेंड, थर्ड। इन 3 साउंड इफेक्ट का अपनी वीडियो में यूज़ कीजिएगा, चांसेस है कि आपकी वीडियो भी वायरल हो सकती है। अगर इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने बायो में दे रखा है, वहाँ से आप इसे सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर आपको साउंड इफेक्ट के बारे में और जानना है तो मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं उसके लिए प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कहाँ से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं एंड यूज़ कर सकते हैं, वो भी विदाउट कॉपीराइट। एंड यस, वीडियो अच्छी लगी तो इसे शेयर करना एंड ऐसी और वीडियो देखने के लिए फॉलो एंड सब्सक्राइब कर लें।